कौन है वो जो अल्लाह को कर्ज हसना दे? जो ये काम करेंगे उनके दिलों में हल चल जाएगा। उनके दिलों के अंदर अगर उनकी जमीन पथरीली हो गई है, शोरीली हो गई है, तो इस हल चलाकर उसके अंदर असरे नौ सलाहियत पैदा हो जाएगी। सदका देने वाले मर्द और सदका देने वाली औरतें और अल्लाह को कर्ज हसना देने वाले, युज़ाफ़ु लहुम, उनके लिए दोहरा किया जाएगा, वलहुम अजरुन करीम, और उनके लिए बहुत बाइज्जत अज्र भी होगा।